दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद शुएब और आप देख रहे हैं स्किल प्रोड्यूसर ऑनलाइन कंप्यूटर एकेडमी के वीडियो ट्यूटोरियल्स। आज की वीडियो में आप इंग्लिश कीबोर्ड टाइपिंग का तरीका सीखने वाले हैं। इस वीडियो की तमाम प्रैक्टिस फाइल्स आपको हमारे फेसबुक ग्रुप के फाइल मेन्यू में मिल जाएंगी, जहां से डाउनलोड करके आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें और अपनी टाइपिंग स्पीड एक हफ़्ता के अंदर 50 वर्ड्स पर मिनट तक पहुंचाकर मुझे कमेंट सेक्शन में आगाह करें। तो आइए ट्यूटोरियल शुरू करते हैं। इंग्लिश टाइपिंग सीखने से पहले आपको दो कामों का आना ज़रूरी है। पहला ये कि आपको कीबोर्ड के ऊपर अपने हाथों की पोजीशन को कैसे रखना है ये मालूम होना चाहिए। ये जैसा कि स्क्रीन पे आपको एक इमेज नज़र आ रहा है, ये मैं थोड़ी देर में इसको एक्सप्लेन करता हूँ। दूसरा ये कि आपने कौन कौन से बटन टाइप करने हैं, उनका आपको कुछ दिनों के लिए याद करना ज़रूरी है ताकि आपको टाइपिंग करने में आसानी हो। पहले मैं आपको ये वाला इमेज एक्सप्लेन कर देता हूँ। इसमें आप देख रहे हैं कीबोर्ड है, कीबोर्ड के ऊपर दो स्केच बने हुए हैं दाएं और बाएं हाथ का। बाएं हाथ की 4 उंगलियां यहाँ ASDF पे आपने रखनी है, बिल्कुल इस इमेज की तरह। और दाएं हाथ की जो 4 उंगलियां हैं वो JKL और कॉलन, इन 4 बटनों पे आपने पहले दिन रखनी है। पहली दफ़ा जब आप टाइपिंग सीखने की नीयत से कीबोर्ड पे हाथ रखेंगे तो आपने इस पोजीशन को फॉलो करना है। आपके अंगूठे जो हैं दोनों हाथों के वो स्पेस बार पे होने चाहिए। इसके बाद ये दूसरा इमेज देखें, इसमें आपको दोनों हाथ नज़र आ रहे हैं। बाएं हाथ की छोटी उंगली पे आपको कुछ लेटर लिखे हुए नज़र आ रहे हैं। इसमें Q है, A है और ये नीचे कंट्रोल का बटन है और शिफ्ट का बटन है, वो आपने इसी छोटी उंगली से बाईं साइड पे प्रेस करना है। कीबोर्ड के दोनों साइडों पे कंट्रोल और शिफ्ट के बटन होते हैं, तो आपने दोनों हाथों की छोटी उंगलियों से वो बटन प्रेस करने हैं। यह ऊपर गिनती का 1 भी है, ठीक है। यह थोड़ी देर में मैं एक्सप्लेन करूँगा कि आपने प्रैक्टिस कैसे करनी है, लेकिन अभी आप फ़िलहाल देखें कि आपने कौन सी उंगली से कौन से कीबोर्ड के बटन प्रेस करने हैं, ठीक है। इससे आगे है 2 है, W है, S है, Z है। पहले जो आपने पोजीशन रखनी है वो ASDF है, जैसा कि पिछले इमेज में मैंने आपको बताया था। उसके मुताबिक आपने पहले दिन प्रैक्टिस करनी है वो ASDF बटन है वो प्रेस करने हैं। उसके साथ आहिस्ता आहिस्ता वो प्रैक्टिस फाइल्स मैं अपने स्किल प्रोड्यूसर के फेसबुक ग्रुप में लगा दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। उसके साथ आप प्रैक्टिस करते करते ये सारी कीज़ जो हैं वो आप 1 आधे घंटे में आप उसकी प्रैक्टिस करके आप सीख जाएंगे। आपने इस नक्शे को फॉलो करते हुए उस उंगली से सिर्फ वही बटन प्रेस करने हैं। इसके साथ आहिस्ता आहिस्ता आपको आपके हाथ जो हैं वो उनको ये बटन प्रेस करने की आदत हो जाएगी और वो आपकी जो स्पीड है टाइपिंग स्पीड वो 10 वर्ड पर मिनट से 20 वर्ड, 30 वर्ड, 50 वर्ड पर मिनट तक चली जाएगी। तो ये आपकी प्रैक्टिस पे मुनहसर है। आपने इस बात का ध्यान रखना है कि आपकी ये जो सीधी उंगली है बाएं हाथ की और दाएं हाथ की जो सीधी उंगली है, इनसे आपने ये बटन प्रेस करने हैं। मतलब इस उंगली ने ज़्यादा बटन प्रेस करने हैं बनिस्बत दूसरी उंगलियों के। उसमें बाएं हाथ से आप F के साथ RTGCV प्रेस करेंगे और 4 और 5 का बटन भी प्रेस करेंगे। और दाएं हाथ की सीधी उंगली से आप J के साथ UYHBN इनको भी आपने प्रेस करना है। इसके साथ नंबर जो हैं 6 और 7 का आपने प्रेस करना है। इसके बाद दाएं हाथ की ये जो बाकी उंगलियां हैं वो आप इस इमेज से देख लेंगे कि उन उंगलियों पे जो लेटर लिखे हुए हैं आपने उनसे वही बटन प्रेस करने हैं। अब आ जाएं, हर लैपटॉप में, हर विंडोज़ में एक एप्लीकेशन होती है जिसको नोटपैड कहते हैं। उसको हम ओपन करते हैं, उसमें आपने प्रैक्टिस करनी है। यहाँ स्टार्ट पे क्लिक करके मैं नोटपैड लिखता हूँ तो ये नोटपैड आ गया है, ठीक है। यह आपको समझाने के लिए मैंने इसको ओपन किया कि आपने प्रैक्टिस कैसे शुरू करनी है। यहाँ आपने बिल्कुल उस इमेज को फॉलो करते हुए अपने हाथ कीबोर्ड पे रख लेने हैं और पहले आपने कीबोर्ड को देख लेना है। कीबोर्ड को देख के पहले दिन की अपनी एक्सरसाइज आपने यूँ टाइप करनी है। ए लिखा,
एस लिखा, डी लिखा और एफ लिखा। इसको मैं छोटा कर लेता हूँ ताकि आपको पता चले। अब मैंने अपने हाथ कीबोर्ड पे रखे हुए हैं। अब मैं उसे मैंने छोटी उंगली से ए प्रेस किया है, उसे आगे वाली उंगली से एस को प्रेस किया है, एस वाले बटन को, उससे आगे वाली उंगली से डी को प्रेस किया है, उससे आगे वाली उंगली से मैंने एफ को प्रेस किया है। अब मैं स्पेस पे मैंने अपने अंगूठे को मारा है तो वो एक स्पेस मेरा कर्सर आगे हो गया है। अब मैं दाएं हाथ की सीधी उंगली से जे को प्रेस कर रहा हूँ, फिर उससे आगे वाली उंगली से के वाले बटन को, उससे आगे वाली उंगली से एल वाले बटन को और उस आगे वाली उंगली से कॉलन है उनको प्रेस कर रहा हूँ। जैसे ही मैंने दोनों कॉलन प्रेस किए हैं, अब मैं अपनी छोटी उंगली इंटर पे ले गया हूँ और मैंने इंटर को प्रेस किया है। मेरा कर्सर नीचे वाली लाइन में आ गया है। अब मैं दोबारा से कोशिश करूँगा कि मैं कीबोर्ड को ना देखूँ और मैं स्क्रीन पे देखूँ। अब स्क्रीन पर देखते हुए मैंने अपनी बाएं हाथ की छोटी उंगली वाला बटन दबाया है तो वो ए है। उससे आगे वाली उंगली का बटन मैंने दबाया है वो है एस, उससे आगे डी, उससे आगे एफ। पहली क्लास में, पहली प्रैक्टिस में आपने सिर्फ इन्हीं बटनों को टाइप करने की प्रैक्टिस करनी है। अब मैं यहाँ एफ़ के आगे आके थोड़ा सा गैप आपको ऊपर वाली लाइन में नज़र आ रहा है, मैं स्पेस प्रेस करता हूँ और अब मेरी दाएं हाथ की जो पहले दिन की प्रैक्टिस है वो शुरू हुई है। अब यहाँ से मैं अपनी सीधी उंगली को प्रेस करता हूँ तो जे, उससे आगे वाली उंगली को के, उससे आगे वाली उंगली को प्रेस किया है मैंने तो एल लिखने हुआ है। अब दाएं हाथ की जो छोटी उंगली है उसको मैंने प्रेस किया है तो ये कॉलन लिखने हुए हैं। अब इंटर प्रेस करूँगा तो वो नीचे, इंटर प्रेस करके कर्सर नीचे आ जाएगा, बैक स्पेस प्रेस करने से कर्सर फिर ऊपर चला जाएगा, फिर इंटर प्रेस करता हूँ नीचे आ गया। तो ये आपने इसी तरह प्रैक्टिस फाइल्स को फॉलो करते हुए अपनी प्रैक्टिस करनी है। आपकी सहूलत के लिए मैंने प्रैक्टिस फाइल्स बना के रखी हुई हैं। ये दोनों इमेज भी और प्रैक्टिस फाइल्स भी मैं अपने फेसबुक के जो ग्रुप है स्किल प्रोड्यूसर का, उसके फाइल मेन्यू में लगा दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो पहले दिन की प्रैक्टिस है, इसको मैं ओपन करता हूँ आपके सामने। ASDF जैसा कि अभी मैंने आपको ये करके दिखाया, JKL और कॉलन, ठीक है। ये प्रैक्टिस करने के बाद आपने फाइल मेन्यू में जाके इसको सेव कर लेना है ताकि आपको पता चले कि आपने कितनी प्रैक्टिस की है। उसके नीचे प्रैक्टिस नंबर 2 है, इसको मैं ओपन करता हूँ। तो ये जैसा कि इमेज में मैंने आपको दिखाया कि आपने किस तरह बटनों को प्रेस करना है, कौन सी उंगली कितने बटन प्रेस करेगी। इस प्रैक्टिस नंबर 2 में आपकी प्रैक्टिस वाले बटन थोड़े ज़्यादा हो जाएंगे, लेकिन आपने घबराना नहीं। आप 1-2 दफ़ा कीबोर्ड से देख के 2-3 लाइनों को टाइप करें, उसके बाद आप कोशिश करें कि आप स्क्रीन पे देख के इस लाइन को टाइप करें, ठीक है। इसके बाद ये तीसरी प्रैक्टिस की फ़ाइल है, उसमें अ क्विक ब्राउन फॉक्स जंप्स ओवर द लेज़ी डॉग। ये एक ऐसा सेंटेंस है जिसमें सारे लेटर्स ABC के आ जाते हैं। ये आपने प्रेस करना है, ये स्मॉल लेटर्स हैं सारे उसमें। और जब आप इसको प्रेस, इस सारे सेंटेंस को लिखने की आदत हो जाए आपको, तो उसके बाद आपने शिफ्ट से किसी लेटर को प्रेस करने की प्रैक्टिस करनी है। उसकी मैंने प्रैक्टिस फाइल बनाई हुई है, वो इसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा। ये आप देख रहे हैं अ क्विक ब्राउन फॉक्स जंप्स ओवर द लेज़ी डॉग में कोई भी कैपिटल लेटर नहीं है, ठीक है। कैपिटल लेटर लिखने के लिए आप या तो शिफ्ट का बटन प्रेस करते हैं या फिर आप कैप्स लॉक को ऑन करते हैं। ये जब आप इसकी 10, 15, 20 लाइनें लिख लेंगे तो उसके बाद आपने ये प्रैक्टिस करनी है। लेटर्स की आखिरी फाइल है प्रैक्टिस, इसको ओपन करना है। यहाँ आप देख रहे हैं कि ए कैपिटल है, ये ए कैपिटल कैसे है, मैं इंटर प्रेस करता हूँ तो अब मैंने ए कैपिटल प्रेस करना है। उसके लिए मैं दाएं हाथ की जो छोटी उंगली है वो दाएं साइड वाले शिफ्ट पे रख रहा हूँ और बाएं हाथ की छोटी उंगली जो कि ऑलरेडी ए पे है इसको प्रेस करता हूँ तो ये ए कैपिटल लिखने हुआ है। अगर मैं शिफ्ट को छोड़ के ए प्रेस करूँगा तो ए छोटा लिखने होगा। मैं बैक स्पेस प्रेस करके छोटे ए को ख़त्म कर रहा हूँ। अब मैं स्पेस प्रेस करता हूँ। अब मैंने क्यू लिखना है, क्यू किस साइड पे है, बाईं साइड पे है। तो अब मैं शिफ्ट जो है वो दाईं साइड से प्रेस करूँगा। छोटी उंगली को मैंने शिफ्ट पे रखा है, दाईं साइड वाले शिफ्ट पे, और अपनी बाएं हाथ की जो छोटी उंगली है उसको
क्यू के बटन पे लेके गया हूँ और ये कैपिटल क्यू लिखने हो गया है। बाकी लेटर सारे जो हैं वो स्मॉल लिखने हैं। अब ये जे कैपिटल लिखा है, मैंने बाएं हाथ की छोटी उंगली को शिफ्ट पे रखा है और दाएं हाथ की सीधी उंगली से जे को प्रेस किया तो ये कैपिटल लिखने हुआ है। इसी तरह प्रैक्टिस करके आप जब 50 वर्ड पर मिनट की टाइपिंग स्पीड आपकी हो जाएगी, वो आपने कैसे चेक करनी है, उसके लिए आपको ऑनलाइन सॉफ्टवेयर वगैरह मिल जाते हैं, वहाँ से जाके आप चेक कर लें। या फिर ये है कि कुछ सॉफ्टवेयर फ्री में मिल जाते हैं, उनको आप डाउनलोड करके इंस्टॉल करवा लें अपने कंप्यूटर में। तो वहाँ आप टाइप करेंगे तो वो सॉफ्टवेयर आपको बता देंगे कि आपकी टाइपिंग स्पीड कितनी हो गई है। ये जो तरीका मैं बता रहा हूँ, इस तरह टाइप सीखना नहायत आसान है। इसके जो टाइपिंग सॉफ्टवेयर होते हैं उनमें बिल्कुल बेसिक्स लेवल से लेसन बने होते हैं, जो आपको सीखते सीखते हफ्ता 2 हफ्ते महीना भी लग सकता है। लेकिन ये जो मेथड मैं आपको डिलीवर कर रहा हूँ, इस तरह प्रैक्टिस करने से आप 2 से 3 दिन में टाइपिंग इंग्लिश टाइपिंग जो है वो पूरी सीख जाते हैं। आगे आपकी प्रैक्टिस है, वो प्रैक्टिस अगर आप गेम्स की जगह सीखने की घर से 1 हफ्ता 2 हफ्ता 1 दिन में 20 मिनट मुकर्रर कर लें तो आपकी टाइपिंग स्पीड 2 हफ्ते में 50 वर्ड पर मिनट तक पहुंच सकती है। और 50 वर्ड पर मिनट टाइपिंग स्पीड हो जाए तो आप आसानी से डाटा एंट्री के प्रोजेक्ट ऑनलाइन ले सकते हैं। upwork.com पे इसके डाटा एंट्री के प्रोजेक्ट होते हैं। आप फाइवर पे अपना अकाउंट बना लें, वहाँ भी आप डाटा एंट्री के टाइपिंग के प्रोजेक्ट्स वगैरह ले सकते हैं, क्योंकि मिनिमम रिक्वायरमेंट जो है वो अदारों में 40 वर्ड 50 वर्ड पर मिनट होती है, जिन अदारों को टाइपिस्ट रिक्वायर होते हैं। उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। तो इस तरह आप फाइल्स को डाउनलोड करके आप प्रैक्टिस करें और कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपने क्या कुछ सीखा। खुद भी सीखें, दूसरों को भी सिखाएं। शुक्रिया।